तो राजस्थान के अधिकतर जिलों में हो रही मूसलाधार बारिश ने जनजीवन को प्रभावित किया है। बारिश को लेकर मौसम विभाग के अलर्ट के बाद राजस्थान के करीब 20 जिलों के स्कूल कॉलेज में बच्चों के लिए अवकाश घोषित किया गया और कई जिलों में बाढ़ यहां पर आ गई है। आपको जानकारी दें कि सैकड़ों कच्चे पक्के घर जल सैलाब में समा गए हैं और बारिश से प्रभावित हुए इलाकों में स्थानीय प्रशासन के साथ साथ एनडीआरएफ और एसडीआरएफ और सेना के जवान भी तैनात हैं। आज 15 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी यहां जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक आगामी 3 से 4 दिन राजस्थान में कहीं भारी तो अति भारी बारिश का दौर जारी रह सकता है। अलवर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ इन तमाम शहरों में, इसके अलावा कुल मिलाकर 13 जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट है। तो उदयपुर, राजसमंद और सिरोही में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। भारी बारिश के चलते बांसवाड़ा के जिला कलेक्टर के आदेशानुसार कक्षा 1 से लेकर 12वीं तक के समस्त सरकारी एवं निजी विद्यालयों में अवकाश घोषित किया गया है। और आपके सामने